हाय, कैसे हैं आप लोग। मौसम इतना ख़राब गया है कि कुछ विजिबिलिटी गायब हो गई। एकदम से बारिश भी हो रही है, दो पूरी टाइल भीगी हुई है, पर विजिबिलिटी ख़त्म हो गई। ऐसा लग रहा है कि फॉग पड़ रहा है। अभी तो ऊपर दिख रहा है, नीचे देखो कुछ गाड़ी नहीं दिखाई दे रही, एक भी गाड़ी नहीं दिख रही, लाइटें दिखाई दे रही हैं। क्या क्या होगा इस अप्रैल में तो समझ में नहीं आ रहा है। अप्रैल ख़त्म होने, सॉरी मार्च ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। क्या क्या होगा इस मार्च में।